This conference will now be recorded. Okay, thank you, Dr. Amit Chavan, sir. Good afternoon all and very welcome to eAyurshala. Myself, Dr. Ashish Pundey, course coordinator of eAyurshala. It's my pleasure to introduce our today's speaker and my best friend, Dr. P. Madhurao. P. Madhurao, qualifications, BMS pass out from College of Ayurveda and Research Center, Akurdi. In 2008. He is also postgraduate Char Sutra certificate course in 2010 from same college under guidance of Dr. Madhvi Banarsing. He is pursued MS Shalya from Honorable Anna Sahib Dange College, Ashta Sangli in 2014. He presented most of the papers and achievements awarded as a best ever presentation in 2014 International seminar held in ICC Trade Tower, Pune. Topic was anal stenosis, Sanni Ruda Guddha, and overview. And in 2015, national seminar on cancer, Sangli. Topic on critical analysis of anorectal cancer. And presented too many papers in international and national seminars. Awarded as a Maharashtra Gaurav Puraskar in 2018 in Mumbai for his excellent work in a medical field. He is a visionary young man with the full swing of enthusiasm and follower of legendary scholar Sushrut Maharshi, father of surgery. Dr. P. Madhurao, born in 23rd July 1986 in Ashtavaidya family, Andhra Pradesh state, India. They were royal physicians and surgeons doing Ayurvedic practice from generations. He himself is the fifth generation Ayurvedic practitioner, mainly treats anorectal diseases like Pyle's fissure, fistula, ATC, with traditional Ayurved parasurgical procedures written in Sushrut Sanhita. He is multi-talented and turns with the various roles of doctor, mentor, educator, counselor, author, anchor, communicator, writer with the superlative presentation skills and research with the equal pancake. So, today we got very eminent speaker, very much eminent speaker, Dr. P. Madhurao. I request to Dr. Madhurao to start the lecture. Hello, Dr. Madhurao. Hello, Dr. Ashish, I am audible? Yes, sir, you are audible. You can show your PPT now. Raju Tate, sir, please switch off your camera. Okay, sir, you can continue, sir. So, I am audible, Dr. Ashish? Yes, you are audible, sir. Your PPT is not visible, sir. Please share your PPT. Okay, 1 minute. Yeah, right now it's here, visible. It's visible, right? So, friends, first of all, congratulations for completing this eAyurshala successfully. I congratulate to my best friend Dr. Ashish Pundey and his team, and thanks for giving me an opportunity. So, without wasting our time, we'll start our presentation. Myself, Dr. P. Madhurao. I did my BMS, MS in Ayurveda. I'm having two hospitals in Vidarbha, in Amravati and Vardha. I'm director for it. And my brother is managing that hospital. And I'm director of Sushrut Pyle's Clinic, where we are maintaining two daycare centers in Pimple Saudagar and Old Sangli. So today's topic in eAyurshala is a spot diagnosis of some anorectal diseases. फ्रेंड्स स्पॉट डायग्नोसिस का मतलब होता है कि जब आपके पास पेशेंट आए तो आप उनको तुरंत ही डायग्नोसिस करके बताएं कि आपको कौन सा डिजीज है सो आज का ये टॉपिक है स्पॉट डायग्नोसिस ऑफ सम एनोरेक्टल डिजीजेस बिफोर स्टार्टिंग आवर ई लेक्चर आई वांट टू
greet and I want to take blessings from Lord Dhanvantri, God of Health. And I want to dedicate this e-lecture to my Maharshi, Father of Surgery, Sushruta. Friends, he is a pride of India. He is a legendary scholar of Indian medical science and founding father of surgery. 2600 years ago, Maharshi Sushruta, together with his colleagues, had conducted the variety of complex surgeries such as caesarean, artificial limbs, cataract, urinary stones, fractures, and most especially the plastic surgery. I owe to this man, because of him only, we as an Ayurvedic practitioner doing very good in our field. So, friends, now you can see this template where I have mentioned that not all anal problems are piles. Friends, ek myth hai society mein, agar mal dwar ke jagah par koi bhi takleef ho, koi bhi vedna ho, koi bhi pain ho, to usko piles karar diya jata hai. Aisa nahi hai. Wahan pe bahut sare common or less commonness polyps, less common hote hain pilonidal sinus, malignant tumors, condylomas, anal warts, papilloma, fibroma, lipoma, antibioma, inflammatory conditions like proctitis, anal cryptitis, papillitis, inflammatory bowel disorders, hypertrophied anal papillae. These are less uncommon, friends. And jo bahut hi uncommon, bahut hi kam milte hain day-to-day practice mein, that are solitary rectal cancers, stricture of anal canal and rectum, and incontinence. So friends, let us start the spot diagnosis for some common anorectal diseases. So the first, Dr. Ashish, I'm audible. Dr. Ashish, I'm audible. Dr. Chauhan? Yes, sir, you are audible. You can Dr. continue. Chauhan? Yes, sir, you are audible. Yes. If there is any disturbance, we will contact you, sir. You can continue. Yes. So friends, first slide of today's lecture is thrombosed external hemorrhoid, jisko hum acute hematoma kaha jata hai. Etiology, iske causes hai, usually a straining effort, sometimes unknown. Iska jo onset hai, ye sudden onset hai. Symptoms hai pain, discomfort, swelling. Sign hai ovate perianal swelling of variable size, tender to touch, may extend into anal canal. And diagnosis, a history of sudden onset of perianal swelling combined with clinical findings of tender lump, sometimes extending into anal canal, is a diagnostic. Friends, main chahta hu ki aap spot diagnosis jo hai, Sushruta Acharya ne jo trivid pariksha batai gayi hai, sparsh, darshan aur prashna, us aadhar pe aap isko spot diagnosis kar sakte hain. Friends, abhi aap ye descriptive ke baju mein ek pic dekh rahe hain. Anal region में आपको एक ओवियट पेरियनल स्वेलिंग दिख रहा है, इसका मतलब आपने दर्शन कर लिया है. प्रश्न आपको पूछना है, क्या ये दो तीन दिन से था, इसका ऑनसेट सडन था? तो पेशेंट आपको बोलेगा, हाँ मुझे दो ही दिन से ऐसे कुछ बॉइल जैसा लग रहा है, ऐसे कुछ उठाव जैसा लग रहा है, ऐसी कोई गांठ लग रही है, पेशेंट बोलेगा. तब आपको प्रश्न पूछने के बाद आपको एग्जामिन करना है पेशेंट को. पेशेंट को एग्जामिन करते वक्त आपको उसका कंसेंट लेना है, आपको एक लाइट सोर्स होना चाहिए अच्छी तरीके से, एनवायरनमेंट जो है वो बहुत ही फ्री एनवायरनमेंट होना चाहिए, और साथ ही साथ आपके पास जो ग्लोव्स, लॉक्स, जेली, ये सारी चीजें होनी चाहिए. और पोजीशन, यू कैन टेल पेशेंट टू टेक अ लेफ्ट लैटरल पोजीशन. अगर आपके पास गायनिक टेबल है या फिर प्रॉपर ओटी टेबल है तो आप लिथोटॉमी पोजिशन में भी ले सकते हैं. तो आप तुरंत इसको स्पॉट डायग्नोस कर सकते हैं. फ्रेंड्स, पेशेंट आएगा बोलेगा, दो ही दिन में मुझे गांठ हो गई है, समझ रहे हो बात को? और तब आपको क्वेश्चन पूछना है, क्या आपने मोशंस की जगह पे प्रेशर दिया था, क्या आपको कॉन्स्टिपेटेड बोवेल्स होते हैं? तो पेशेंट कहेगा यस. अगर नहीं भी कहा उसने, तो आपको पूछना है कि क्या आपने ड्राइविंग किया है विद इन दिस टू डेज, क्या आपका जागरण हुआ है, क्या आपके बॉडी में हीट है. तब जाके आप, अगर आप एग्जामिन करते हैं एनल रीजन को, स्प्रेड करते हैं, तो आपको जाके वहां पे एक स्पॉट दिखाई देगा. नेक्स्ट स्लाइड आप को दिखाना चाहूंगा. जैसे मैंने कहा, दर्शन, स्पर्श और प्रश्न,
इसी आधार पर आज हम स्पॉट डायग्नोसिस करेंगे. एग्जामिनेशन के लिए रिलैक्स चाहिए पेशेंट, इन्फॉर्म कंसर्न चाहिए, प्राइवेट एनवायरमेंट और गुड लाइट सोर्स चाहिए. पोजीशन रहेगा आपका लेफ्ट लैटरल पेशेंट का, जैक नाइफ पोजीशन या फिर लिथोटॉमी. जैक नाइफ पोजीशन इज नथिंग बट अ नी एल्बो पोजीशन. फ्रेंड्स अभी यहाँ पे आपको स्लाइड दिख रहा है थ्रोम्बोस पाइल्स, प्लीज एप्रिशिएट इट. देखिए स्किन कैसे बाहर आ गया है, उसमें आपको ब्लड क्लॉट दिख रहा है, दैट इज हेमेटोमा. जब ब्लड क्लॉट हो जाता है तब ये इस तरीके से दिखता है, तब आपको उसको डायग्नोसिस करना है कि आपको थ्रोम्बोस्ट पाइल्स है ना, आपको पाइल्स करके डायग्नोसिस करना है. फ्रेंड्स कभी भी मलद्वार के जगह पे तकलीफ होता है तो पेशेंट बोलता है मुझे पाइल्स हो गया, जीपी डॉक्टर भी ट्रायंगल यानी डायग्नोसिस का आइकॉन बना के उधर पाइल्स लिख देते हैं. ऐसे नहीं है, ये थ्रोम्बोस्ट पाइल्स है. इसमें आप ब्लड क्लॉट देख सकते हैं, आप दर्शन कर सकते हैं कि ये ब्लड क्लॉट हो चुका है और दो ही दिन में ये इसका ऑनसेट होता है. तो पहला कॉमन डिजीज आज हमने जाना ये थ्रोम्बोस पाइल्स है. ये एक्सटर्नली होता है, ये एनाल कैनाल के अंदर जाता नहीं है. दोस्तों मैं यहाँ पे एनाटॉमी आज आपको नहीं बताऊंगा, मैं जानता हूं कि आप स्कॉलर हो, आपको एनाटॉमी ऑफ एनाल कैनाल पता है, इसलिए डायरेक्टली हम आज डिजीज की स्पॉट डायग्नोसिस पे बात करेंगे. तो ये था पहला स्लाइड थ्रोम्बोस पाइल्स. द नेक्स्ट स्लाइड बहुत ही कॉमनली पेशेंट में प्रेजेंट होता है, दैट आर प्रोलैप्स हेमोरॉइड्स. इसके कॉजेस क्या है, वास्ट मेजोरिटी आर इडियोपैथिक. हर पेशेंट्स में अलग अलग, मेरे 12-13 साल के प्रैक्टिस में मैंने देखा है हर पेशेंट का एक अलग अलग कॉजेस होते हैं. अनुवंशिकता जिसको हम हेरिडिटरी बोलते हैं वो एक कॉज हो सकता है. क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन, पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन बहुत दिन से है, कायम चूर्ण ले रहे हैं, लैक्सेटिव्स ले रहे हैं, काफी मेडिसिन ले रहे हैं, बहुत दिन से कॉन्स्टिपेशन है. और फीमेल्स में प्रेगनेंसी इज अ डायरेक्ट कॉज इन सम वुमेन्स. इसका ऑनसेट है स्लोली प्रोग्रेसिंग. पेशेंट आपको क्वेश्चन का आंसर देगा, व्हाट इज द ड्यूरेशन, सर मुझे 3-4 साल से है. दिस इज द स्लोली प्रोग्रेसिंग. सिम्टम्स, ब्लीडिंग, स्प्लैश इन पैन, आपको पूछना है ब्लीडिंग कैसे होता है ये प्रोलैप्स पाइल्स में, तो पेशेंट बोलेगा धार निकल रहा है. पेशेंट बोलेगा मराठी मध्ये सांगणार ते चिरकांडी मारल्यासारखं, पिचकारी मारल्यासारखं. सो दिस इज द नेचर ऑफ ब्लीडिंग इन प्रोलैप्स हेमोरॉइड्स. Or sometimes there is a mucus discharge also. So what is the sign? So there is a multiple swelling covered with a mucus membrane, reducible in some instant. Patient bolega, sir, kabhi kabhi wo andar bhi chala jata hai, kabhi kabhi wo haath se dhakalna padta hai, kabhi kabhi wo bahar hi reh jata hai. To aapko patient ko position mein leke patient ko bolna hai ki aap motions ke jagah pe jaise pressure dete ho waise do. Friends, in my 13 years of practice, main patients ko bolta hu ki aap jaiye बाथरूम में डिफिकेट करिए और उसे बाहर आने दीजिए, और बाहर आने के बाद आपको प्रॉपरली देखना है. जस्ट यू हैव टू सी, जो सुश्रुत आचार्य ने बताया, दर्शन करना है कि कैसे ये बाहर आ रहा है. सो दीज आर हेमोरॉइड्स, तो शुड बी डिस्टिंग्विश्ड. अब इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या होगा, इट शुड बी डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम म्यूकोजल प्रोलैप्स. आने वाले स्लाइड में हम देखेंगे कि म्यूकोजल प्रोलैप्स होता क्या है, कंप्लीट रेक्टल प्रोलैप्स होता क्या है, ठीक है, और प्रोलैप्स हाइपरट्रॉफिक पैपिले होता क्या है और रेक्टल प्रोलिप होता क्या है, ये चारों चीजों से इसको डिफरेंशिएट करना है. सो दीज आर कॉल्ड प्रोलैप्स हेमोरॉइड्स. जैसे हमने थ्योरी में पढ़ा है कि देर आर डिग्रीज ऑफ हेमोरॉइड्स, ग्रेड 1 इज नॉट प्रोलैप्स, ग्रेड 2 रिटर्न स्पॉन्टेनियसली, अपने आप चला जाता है, हाथ फिंगर से उसको ढकलने का जरूरत नहीं होता है, ग्रेड 3 इज मैन्युअली रिटर्न, एंड ग्रेड 4 रिमेन्स प्रोलैप्स. ये हमने थ्योरेटिकली पढ़ा है सर्जिकल टेक्स्ट में, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहूंगा, बट मैं कहना चाहूंगा अगर पेशेंट बोलता है कि उन्हें वो प्रोलैप्स बाहर आ रहे हैं, पाइल्स बाहर आ रहे हैं, तो आप अपने क्लिनिक में उनको बोले, आपके क्लिनिक में अगर बाथरूम की फैसिलिटी हो तो उनको बोले जाके उसको आप प्रेशर दीजिए और आप उसको सिर्फ देखिए, देखने से ही स्पॉट डायग्नोसिस हो जाएगा कि दिस इज प्रोलैप्स हेमोरॉइड्स, ठीक है. Now coming to the very commonest disease nowadays in society, I practice in, मैं पुणे में practice करता हूँ, अमरावती में practice करता हूँ, वर्धा में करता हूँ, sometimes I go to Mumbai also. I have seen that most of cases of anal fissure, most of cases, I'm repeating this, 80% of patient is suffering from anal fissures. इस चीज को आप हमेशा ध्यान में रखिए. Patient अगर बोलता है कि उसको मल द्वार के जगह पर तकलीफ है, गुदा द्वार के जगह पे तकलीफ है, लेमन लैंग्वेज में अगर बोलता है कि संडास के जगह पे अगर उसको तकलीफ है, तो ध्यान में रखिएगा, फर्स्ट आपका स्पॉट डायग्नोसिस आपके दिमाग में आना चाहिए कि इसे फिशर का प्रॉब्लम है, ठीक है.
क्रॉनिक एनल फिशर होता क्या है, व्हाट आर द कॉजेस, मैकेनिकल ट्रॉमा ड्यू टू कॉन्स्टिपेशन रिकरिंग ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। पेशेंट बोलेगा नॉनवेज खाने की वजह से हुआ है सर क्या मुझे ये, मैं उनको बोलता हूं कि अगर नॉनवेज खाने की वजह से अगर होगा तो सारे नॉनवेज खाने वाले नॉन वेजिटेरियन मेरे पेशेंट्स होंगे, ऐसा नहीं है। ड्यू टू मैकेनिकल ट्रॉमा, ध्यान में रखिए जब मोशन घस के अगर आता है तो अंदर की जो म्यूकोजन लाइनिंग है जिसको हम एनोडर्म कहते हैं वो ब्रेक हो जाता है, इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा है कि मैकेनिकल ट्रॉमा ड्यू टू कॉन्स्टिपेशन रिकरिंग ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। पेशेंट बोलता है दो तीन दिन मुझे तकलीफ होता है सर, बाद में मैं डाइट मेंटेन करूं या दही खाऊं या फिर छाछ पीऊं तो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, तो दिस इज कॉल्ड रिकरिंग ओवर ऑफ पीरियड ऑफ टाइम। जो भी आज मैंने ये स्लाइड्स बनाए हैं दिस इज विथ माय एक्सपीरियंस। ऑनसेट क्या है इसका, रिकरेंट एपिसोड्स ऑफ पेन एंड स्पाज़म। सर मुझे दिवाली में तकलीफ हुआ था, सर मुझे ठंडी में तकलीफ होता है, सर मुझे समर्स में ही तकलीफ होता है, सो दीज आर द एपिसोड्स ऑफ पेन एंड स्पाज़म। व्हाट आर द सिम्टम्स, पेन एंड डिफिकेशन लास्टिंग फॉर फ्यू मिनट्स टू फ्यू आवर्स, डिस्चार्ज, डिस्कम्फर्ट एंड स्वेलिंग। व्हाट आर साइंस, दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, नाउ हियर द त्रिविध परीक्षा ऑफ सुश्रुत आचार्य कम्स हियर, साइंस, दर्शन। आपको पेशेंट को पोजिशन में लेना है, लाइट सोर्स आप अच्छा यूज करो और देखो विजिबली एक्सटर्नली अ सेंटिनल पाइल, जिसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल पाइल, जिसको हम बोलते हैं सेंटिनल टैग, विच ऑफन मार्क्स द फिशर, फिशर को मास्क करता है, हम आने वाले स्लाइड में जरूर देखेंगे। स्प्रेडिंग द एनल वर्ज रिवील्स द ओवल अल्सर, ये पीरियड ऑफ टाइम तक ये फिशर फटता है भरता है, फटता है भरता है, इसलिए इसको हम अल्सर बोलते हैं, विच इज अ नॉन हीलिंग वुंड which tapers into the anal canal towards the pectinate line. At the upper end, there may be presented a hypertrophied papillae is often present. What is diagnosis? The typical ulcer described above situated most commonly in a posterior midline is a diagnostic. Dhyan mein rakhiyega, male patients ko posterior midline mein hi anal chronic fissure hota hai aur women mein anterior midline mein. Wo hum abhi next slide mein dekhenge. Friends, अभी ये केस देखिए आप, ये होता है क्रॉनिक एनल फिशर, सॉरी क्रॉनिक का स्पेलिंग गलत हो गया है यहाँ पर, बट इट्स अ क्रॉनिक एनल फिशर जो पोस्टीरियर और एंटीरियर दोनों साइड में आपको टैग्स दिख रहे हैं, इसके वजह से स्पाजम बहुत ज्यादा हो गया है, स्पाजम होने की वजह से एनल स्टीनोसिस हो गया है जिसको हम सन्नी रुदा गुदा बोलते हैं। सुश्रुता हैज क्लियरली मेंशनड अबाउट एनल स्टीनोसिस, इट्स अ सन्नी रुदा गुदा। द नेक्स्ट स्लाइड हम लोग देखेंगे, यस आप देखिए पेशेंट को मैंने पोजीशन पे ले लिया, आप कॉलाज में देख सकते हैं, पहले आपको दिख रहा है कि अ सेंटिनल टैग विच इज मास्किंग द फिशर, और जब मैंने स्लाइटली स्प्रेड किया तो आपको मल्टीपल फिशर यहां दिख रहे हैं पिक में, तो आपको इस तरह से एग्जामिन करके स्पॉट डायग्नोसिस करना है कि दिस पेशेंट इज नॉट हैविंग पाइल्स, दिस पेशेंट इज हैविंग क्रॉनिक एनल फिशर विद सेंटिनल टैग, इसमें एनल स्पाज़म है और एनल स्टीनोसिस भी है। कैसे स्प्रेड करना है मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको बता रहा हूं। देखिए कोलाज में देखिए, नंबर वन में देखिए, पेशेंट को मैंने पोजीशन में लिया तो आपको एक्सटर्नल पाइल्स दिख रहा है, नीचे देखिए और स्प्रेड किया और दिख रहा है सेंटिनल पाइल, एक्सटर्नल पाइल, ठीक है, उसको मैंने स्प्रेड किया, सो देयर इज अ फिशर, देयर इज अ म्यूकोजल रेडनेस, दैट इज फिशर, दैट इज कॉल्ड क्रॉनिक एनल फिशर। सो फ्रेंड्स अगर पेशेंट आपके पास आए, आपने उनको प्रश्न पूछना है, टाइम आया तो उसको स्पर्श भी करना है और देखना है कि ये पेशेंट कौन सा है, ठीक है। सो कमिंग टू द नेक्स्ट वेरी कॉमन नाउअडेज इज कॉल्ड एज एब्सेस, विद्रधि, इसको हिंदी में बोलते हैं फोड़ा हो जाना। पेशेंट आपके पास में आता है, बोलता है सर मेरे ये साइड में राइट साइड लेफ्ट साइड में फोड़ा हो गया है, मराठी मध्ये ते सांगतात की बेंड झालंय, ते फुटतंय वारंवार, त्याच्यातून पू येतंय, दॅट इज नथिंग बट पेरियनल ऍब्सेस। व्हॉट आर द कॉजेस, दॅट आर बॅक्टेरियल इन्फेक्शन्स मोस्ट प्रॉबेबली ऑफ एनल ग्लँड्स, एपोक्राइन ग्लँड्स, विच इज द कॉमनेस्ट ऑर्गॅनिझम इज ई कोलाय। ऑनसेट इज अक्यूट विदिन 3 to 4 days, पेशंट इज हॅव्हिंग ऍब्सेस देअर, पेशंट इज हॅव्हिंग पायरेक्झिया, फीवर विथ चिल, सिम्टम्स आर पेन, पायरेक्झियन, स्वेलिंग। व्हॉट आर साइन्स, you should see that is unilateral or bilateral, aapko tenderness dekhna hai aur calor dekhna hai, rubor dekhna hai, dollar dekhna hai aur tumor dekhna hai, uska aapko
स्पर्शा सत्व देखना है, उसका आपको कलर देखना है और उसको आपको टेंडरनेस है कि नहीं ये देखना है. सो व्हाट इज द डायग्नोसिस? अ डिजिटल एग्जामिनेशन विल डिटरमाइन द टाइप द स्पेस इन्वॉल्व्ड इन इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस. आपको डिजिटल एग्जामिनेशन करना है, कैसे करोगे? लेफ्ट इंडेक्स फिंगर में लॉक्स जेली लो, जात्यादि तेल लीजिए, जात्यादि घृत लीजिए और चांगेरी घृत लीजिए और आप एनल रीजन में एग्जामिन करिए. स्लोली स्लोली को एग्जामिन करिए और आपको पता चलेगा वहां पे एब्सेस तैयार हो गया है. आपको अभी मैं एक स्लाइड दिखा रहा हूं. मेनली फोर एब्सेस आपको मिलेंगे. सबसे कॉमन मिलेगा पेरियनल एब्सेस, उसके बाद में इश्योरेक्टल. इंटरस्पिंक्टरिक एब्सेस आपको बाहर से बिल्कुल नहीं दिखाई देगा. यू हैव टू इंसर्ट अ फिंगर एंड यू हैव टू पाल्पेट द म्यूकोजल लाइनिंग ऑफ द एनल कैनाल, देन यू कैन फील द इंटरस्पिंक्टरिक एंड अबव दैट देयर इज अ सुप्रालिवेटर. फ्रेंड्स, जैसे आप 100 एक्सरेज देखेंगे तब जाके आपको एक एक्सरे समझेगा, जब आप 100 ईसीजी देखेंगे तब जाके आपको एक एबनॉर्मल ईसीजी समझेगी, वैसे ही अकॉर्डिंग टू माय एक्सपीरियंस आप अगर 100 पेशेंट्स को पर रेक्टल एग्जामिनेशन करेंगे तब जाके आपको डिफरेंस समझ में आएगा. इफ पेशेंट इज रेडी, इफ पेशेंट इज कॉन्फिडेंट एंड यू आर कॉन्फिडेंट, डोंट वरी, डू पर रेक्टल एग्जामिनेशन सो दैट यू कैन फाइंड डिफरेंट काइंड ऑफ पैथोलॉजीज. Now coming to the point, fistula in ano, bhagandara, multiple non-specific fistula in ano, what are the causes? Usually bacterial infection of anal glands. You can, aapne padha rahega, kahin padha rahega, cryptoglandular infection of anal glands, rarely an inflammatory bowel diseases. Agar patient ko inflammatory bowel disease hai, jaise IBS, irritable bowel syndrome, jaise Kahn's disease, ulcerative colitis, तो उनको सेकेंडरी फिस्टुला होगा. इसलिए आपको हिस्ट्री प्रश्न आपको प्रॉपर पूछना है. पेशेंट को न्यूक्लियर मोशंस होते हैं क्या? पेशेंट को वेट लॉस हुआ है क्या? पेशेंट को फीवर इवनिंग में आता है क्या? पेशेंट बार बार मोशंस आता है क्या? म्यूकस होता है क्या? तब आपको आईबीएस का पता चलेगा. तो दीज आर द कॉजेस. व्हाट इज ऑनसेट? एक्यूट है, क्रॉनिक है. जब विद्रोही फूट जाता है, जब सुश्रुत आचार्य ने उनको भगंदर पीटिका कहा गया है, जब विद्रोही फूट जाता है वो भगंदर का रूपांतर ले लेता है, तो एब्सेस होने के बाद फिस्टुला होने के चांसेस 101% होते हैं. हियर आई कैन कोट हियर इन दिस ई आयुर्शाला दैट एवरी एब्सेस शुड नॉट ट्रीटेड एज आईएनडी, एवरी एब्सेस शुड ट्रीटेड एज अ फिस्टुला. आसपास का एनल ग्लैंड उसमें इन्वॉल्व रहता है, इसलिए कोई भी एब्सेस को फिस्टुला जैसे ही ट्रीट करना है. नाउ व्हाट आर द साइंस? आप क्या देखोगे आपके पास फिस्टुला का पेशेंट आया तो? इफ एक्यूट, साइंस सिमिलर टू एन एब्सेस. क्रॉनिक, द ओपनिंग्स डिस्चार्ज पिरुलेंट फ्यूल्ड ऑन प्रेशर, इन ड्यूरेशन इज फेल्ड बिटवीन द ओपनिंग एंड द एनल मार्जिन डिपेंडिंग अपॉन द डायरेक्शन ऑफ द ट्रैक. डिजिटल एग्जामिनेशन एंड बायोमैनुअल पाल्पिटेशन रिवील्स द एग्जैक्ट डायरेक्शन ऑफ द ट्रैक. फ्रेंड्स, आज फिस्टुला अगर आपके पास आता है या आपके पास में या दूसरे डॉक्टर्स के पास या किधर भी जाता है तो सबसे पहले प्रिस्क्रिप्शन में लिखा रहता है एमआरआई, पेल्विस टू रूल आउट इन फिस्टुला इन एनो. फ्रेंड्स, हमारे पास सुश्रुत संहिता है, सुश्रुत आचार्य ने क्लियरली मेंशन किया है 8 टाइप्स ऑफ भगंदरा आर देयर. अभी आप जो फोटो देख रहे हो ये शतपौनक भगंदर है. आप उस हिसाब से उसका डायग्नोसिस करिए. आई एम डायग्नोसिंग दिस सिंस फ्रॉम एजेस. हम ये फिस्टुला को उसी तरह से डायग्नोसिस करते हैं जिस तरह से सुश्रुत आचार्य ने बताया है. गो इन टू द टेक्स्ट, फाइंड आउट शंभू का अवर्त भगंदर क्या कहा है, कॉन्च ऑफ शेल जैसे घूमता है ना. तो एमआरआई बाद में, पहला क्लिनिकल डायग्नोसिस. सो एक्सक्लूड अदर कॉजेस ऑफ एन एबनॉर्मल ओपनिंग अराउंड द एनस और आपको देखना है कि पाइलोनोडल डिजीज है या नहीं. तो फ्रेंड्स, दिस इज फिस्टुला. अदर स्लाइड आया है, देखिए दिस इज अ ट्रांसस्फिंक्टरिक फिस्टुला. यहां आपको बटक में ओपनिंग दिख रहा है, वहां से वो स्ट्रेट अंदर गया है. अगर आपके पास प्रोब्स अवेलेबल हो तो आप प्रोबिंग करिए, नहीं तो जस्ट फील करिए. दिस इज अ ट्रांसफिक्टरिक फिस्टुला और एनल रीजन में आपको एक स्मॉल सा एक्सटर्नल पाइल मास दिख रहा है, वहीं जाके ये ओपन होता है. नो नीड ऑफ गोइंग फॉर एमआरआई, गो विथ सुश्रुत संहिता टेक्स्ट, गो विथ द क्लिनिकल डायग्नोसिस फर्स्ट. पुराने जमाने में तो एमआरआई नहीं थे ना, पुराने जमाने में तो अल्ट्रासोनोग्राफी नहीं थे. क्या था? शास्त्र था. वो शास्त्र से आप इसको डायग्नोसिस करें. सो द पुअर पेशेंट कैन सेव देयर मनी. माय एम इज टू प्रोपोगेट आयुर्वेदा टू द मासेस.
आपका भी ये एम होना चाहिए। ई आयुर्शाला के माध्यम से मैं ये बताना चाहूंगा, मैं अपील करना चाहूंगा मेरे फ्रेंड्स को कि अगर आप शल्य की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप शल्य तंत्र को सही तरीके से पढ़ें और उसका अपने प्रैक्टिस में इस्तेमाल करें। अगर आपको अगर लगता है कि दिस फिस्टुला इज कॉम्प्लिकेटेड, देन गो फॉर एन एमआरआई, गो फॉर एन अल्ट्रासोनोग्राफी ऑल्सो। सो दिस इज अ स्पॉट डायग्नोसिस। नाउ फ्रेंड्स, दिस इज अ कंप्लीट रेक्टल प्रोलैप्स, यू कैन, इसको हम बोलते हैं प्रोसीडेंशिया, कंप्लीट इनकम्प्लीट रेक्टल प्रोलैप्स। सर्जरी के फाइनल ईयर में, यूजी डेज में हमने काफी इसके एलएक्यूज एसएक्यूज लिखे हैं। आइए जानते हैं कि रेक्टल प्रोलैप्स होता क्या है। व्हाट आर द कॉजेस? वेरिएबल फ्रॉम कंजेनिटल लूजनेस ऑफ द मेसोरेक्टम टू द लेवेटर वीकनेस, ऑल्सो कंसिडर्ड एज अ स्लाइडिंग हर्निया ऑफ द रेक्टम, ऑनसेट इज ग्रेजुअल, सिम्टम्स आर प्रोट्रूजन ऑफ मास एट डिफिकेशन, ब्लीडिंग, सॉइलिंग ऑफ अंडरगार्मेंट्स ड्यू टू द लॉस ऑफ कंट्रोल टू द होल्ड स्टूल्स, साइंस, ऑल कोड्स ऑफ रेक्टम। आई एम रिपीटिंग दिस, नाउ यू हैव टू सी द पेशेंट, ऑल कोड्स ऑफ रेक्टम सीन टू प्रोट्रूड ऑन स्ट्रेनिंग टू द वेरिएबल एक्सटेंट, सरफेस ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन मे बी अल्सरेटेड। What is diagnosis? Exclusion from the protrusion hemorrhoids, mucus prolapse and into susception. Friends, pics में आप देख रहे हो कि इस पूरा rectum बाहर आ गया है। Easily आता है। Patient बोलता है कि सर मैं सालों साल ये बाहर आता है, ये अंदर जाता है। आपको फिर से patient को बोलना है कि आप bathroom में जाइए और pressure दीजिए और बाहर आने के बाद हम उसको examine करते हैं। Friends, मैं इसको examine करता हूँ मेरे clinic में और अभी आप slide देख रहे हो डिफरेंशियल डायग्नोसिस की। देखिए रेक्टल प्रोलैप्स पूरा बाहर आया है, लेफ्ट साइड में आप देख रहे हो पूरा बाहर आ गया है रेक्टल प्रोलैप्स। पेशेंट के जो रिलेटिव्स रहते हैं डर जाते हैं कि ये क्या डिजीज है, क्या बीमारी है। घबराने की बात नहीं है, इजीली इसका भी क्योर सुश्रुत आचार्य ने बताया है जो हम अगले वॉल्यूम में देखेंगे मैनेजमेंट में। आज हम सिर्फ डायग्नोसिस देखेंगे। यहाँ पे जो मैंने दूसरा स्लाइड बताया रेक्टल प्रोलैप्स प्लस हेमोरॉइड्स, इसमें आप कंफ्यूजन मत होना, इसको देखिए आप, इसमें आपको पाइल्स भी दिख रहा है और फोल्ड्स ऑफ रेक्टम भी दिख रहा है। सो दिस इज रेक्टल प्रोलैप्स प्लस हेमोरॉइड्स, दिस इज रेक्टल प्रोलैप्स। इसको डिजिटल रिपोजिशन करके आपको अंदर डाल देना है, डरना नहीं है, कुछ नहीं होगा। दिस इज नॉट अ कैंसर कि टच करके ब्लीड हो गया, टच करके इंफेक्शन हो गए। दिस इज अ प्रोलैप्स ऑफ रेक्टम और नाउअडेज इट्स वेरी कॉमन इन चिल्ड्रन। आई एम प्रैक्टिसिंग सिंस फ्रॉम 13 years, आई एम सीइंग मेनी चिल्ड्रन आर सफरिंग फ्रॉम दिस, many young people are suffering from this, जो ज्यादा जिम करते हैं, जो ज्यादा वेट उठाते हैं उनमें ये प्रॉब्लम ज्यादा पाया जाता है। Now, this is fourth grey hemorrhoids. मैंने ये स्लाइड इसलिए डाला है कि आप डिफरेंशिएट कर पाए कि rectal prolapse क्या है, फिर fourth grade hemorrhoids क्या है। ये मेरे पेशेंट का एक पिक है, जब मैंने उनको बोला था कि आप मोशन में जाइए और प्रेशर दीजिए तो आप दिख रहे हैं, देख सकते हैं कि 3, 7 और 11 o'clock पोजिशन में कैसे hemorrhoids बाहर आ गए। साथ में साथ एक्सटर्नल स्किन जिसको हम एनल वर्ज कहते हैं वो भी इन्वॉल्व हो गया। सो दिस इज फोर्थ ग्रेड हेमोरॉइड, दिस इज रेक्टल प्रोलैप्स। सो प्लीज आप इसको डिफरेंशिएट करें, आप पेशेंट्स को देखें, तब जाके आप स्पॉट डायग्नोसिस समझ पाएंगे। दिस इज स्पाइनल नोडल साइनस, दिस इज स्पाइनल नोडल डिजीज, दिस इज कॉल्ड एज जीप बॉटम डिजीज ऑल्सो। World War II में बहुत लोगों को ये डिजीज हो गया था, हमने ये पढ़ा है थियरीज में। आइए जानते हैं कि इसके कॉजेस क्या हैं। ड्रिलिंग ऑफ हेयर इन नेटल क्लेफ्ट, जो नेटल क्लेफ्ट है उसमें हेयर फॉलिकल का ग्रोथ उल्टी दिशा में हो जाता है। ऑनसेट है एक्यूट और क्रॉनिक, सिम्टम्स है पेन, स्वेलिंग, डिस्चार्ज, है ना। साइंस है इफ एक्यूट लोकल साइंस ऑफ इन्फ्लेमेशन अलॉन्ग विद जनरल साइंस ऑफ इन्फेक्शन, इफ क्रॉनिक प्राइमरी पिट्स वेरिंग फ्रॉम 1 to 6 सीन इन द मिडलाइन इन नेटल क्लेफ्ट, द पिट्स मे शो टफ्ट्स ऑफ हेयर। आप अगर वो होल में प्रॉपर तरीके से देखेंगे और स्ट्रेट आर्टरी फोर्सेप का इस्तेमाल करके अगर उसमें अगर आपने एग्जामिन करेंगे तो उसमें से हेयर्स निकलेंगे, बिकॉज दिस इज ड्यू टू द एबनॉर्मल ग्रोथ ऑफ हेयर फॉलिकल्स, सेकेंडरी ओपनिंग ऑन द आइदर साइड ऑफ द मिडलाइन, मोर कॉमनली द लेफ्ट आर सीन एट वेरिएबल डिस्टेंसेज। व्हाट इज डायग्नोसिस? अ साइनोग्राम इज रेयरली नीडेड, X-ray to exclude spina bifida is required if the pit is present since birth. अगर congenital है तो आपको X-ray कराना है, अगर congenital नहीं है, young age में है तो don't worry, आप directly इसको examine करें। Patient आपके पास आएगा, layman language में बोलेगा, माकड हाडाच्या जवळ एक गाड झालेली आहे, त्याच्यामधून पू येते, त्याच्यामधून रक्त येते,
It means that he is suffering from pilonidal disease. Friends, this is very common in day-to-day practice. Right now, हम हर जगह देखते हैं कि anal infections हो गए young age में, तो हमको उसको check करना है कि क्या infections है वो. ये piles तो नहीं है. Patient आके बोलेगा, sir piles मुझे नहीं है, मुझे ऐसे छोटे-छोटे growths दिखते हैं. हम उसको anal warts बोल देते हैं, एक generalize कर देते हैं. नहीं, उसको generalize नहीं करना है friends, आपको spot diagnosis करना है. तो next slide is condyloma acuminata. What is etiology? Papilloma virus, that is HPV, human papilloma virus, जिस जो आपको sexual disorders में दिखता है, वही anal region पे भी growth कर देता है. Onset is gradual, symptoms irritation, discharge, foul smell. What are signs? Lesions vary from pinhead size to cauliflower like growth. It may be sessile or pedunculated, frequently extend into the anal canal or rectum. Febrile and bleeds easily. अगर इसको अगर आपने हाथ लगाया तो ये निकल जाएगा वहां से और ब्लीड इजीली होगा. तो फ्रेंड्स, आप इसको हाथ ना लगाए, बिकॉज दिस इज सेक्सुअली ट्रांसमिटिंग डिजीजेस. डायग्नोसिस क्या है? एक्सक्लूड अदर सेक्सुअली ट्रांसमिटिंग डिजीजेस बाय एप्रोप्रिएट टेस्ट. अ बायोप्सी विल कंफर्म डायग्नोसिस एंड ऑल्सो एक्सक्लूड मैलिग्नेंसी. इन माई 13 ईयर्स ऑफ प्रैक्टिस आई हैव सीन दैट मेनी यंग मेल पेशेंट्स आर सफरिंग फ्रॉम दिस. कहीं ना कहीं वो रिलेट करते हैं गेइज्म को, वहां पे वो लोग रिलेट करते हैं, ऐसे मैंने देखा है. सो दिस इज कॉन्डिलोमा एक्यूमिनेटा. आपको क्लियरली बोलना है, आपको प्रॉपर टेस्ट कराने हैं एचपीवी के लिए, प्रॉपर बायोप्सी के लिए भेजना है, प्रॉपर गाइडेंस देना है. अगर आप स्पॉट डायग्नोसिस करके पेशेंट्स को प्रॉपर गाइड डायग्नोसिस बताते हो तो पेशेंट जो है बहुत हैप्पी रहेगा दैट दिस डॉक्टर इज वेरी मच नॉलेजेबल. ऐसा मैंने देखा है. नहीं तो जनरलाइज करके भेज देते हैं कि ये पाइल्स है, ऐसे नहीं करना है हमें स्पॉट डायग्नोसिस प्रॉपरली करना है. दिस इज मल्टीपल रेक्टल पॉलिप्स, जुवेनाइल पॉलिप्स इसको कहा जाता है. व्हाट इज एटियोलॉजी? जेनेटिक एबनॉर्मलिटी इन द फैमिलियल पॉलिपोसिस. इडियोपैथिक इन एडिनोमेटस वॉयलस एंड जुवेनाइल पॉलिप्स. ऑनसेट इज ग्रेजुअल, सिम्टम इज ब्लीडिंग, प्रोट्रूजन एंड डिफिकेशन. व्हाट आर साइंस? वेरिएबल नंबर from single to dozens felt at digital examination. What is digital examination? The PR examination with your left index finger. Proctosigmoidoscopy shows number, size, location and anatomical configuration of the polyps. Friends, agar polyps aapko bahut sare dikhe to aapne unko proctosigmoidoscopy yani colonoscopy advise karna hai, so that patient will be happy that you have given proper advice to the patient. This you can find in children's more, that is rectal polyps. Now friends, this is carcinoma anal margin, cancer, a malignant growth. Friends, you know that every growth near the anal region is just like a tumor only, just we have to differentiate it is benign or cancer. Ye aapko dhyan mein rakhna hai. Hemorrhoids kya hai? It's a benign tumor, it is not malignant, it's a growth. Okay, so now we are coming to a slide called as carcinoma of anal margin. Etiology unknown in most instance. Pakad lo carcinogenic agents ka wo istemal kar rahe hain, smoking kar rahe hain ya drink kar rahe hain, theek hai. Malignant change in condyloma acuminata. Friends, humne condyloma acuminata dekha hai, wo bhi malignant changes hote hain usme. Onset hai gradual, symptoms hai irritation, discharge, bleeding. What are signs? An ulcer of variable size with an everted margin. The ulcer feels hard to touch. It is febrile and bleeds easily. The inguinal lymph nodes may also feel hard due to either metastasis or secondary inflammation. Diagnosis is biopsy or lesion. Friends, आपको पता है anal region के जो symptoms है, anal diseases के जो symptoms है, वो सारे कॉमन है. यानी एनल कैंसर में भी वही सिम्टम्स है, पाइल्स में भी वही सिम्टम्स है. इसलिए आपको दर्शन परीक्षा टू विजुअलाइज दैट एरिया ये आपको करना है. डोंट बी अफ्रेड, डोंट बी फील शाय. फीमेल पेशेंट है या मेल पेशेंट है तो अटेंड करवाइए. पेशेंट के साथ कोई अटेंड करने आता है तो उनको अटेंड करवाइए और देखिए और प्रॉपरली उनको आप सजेस्ट करिए कि दिस मे लैंड अप इनटू कार्सिनोमा. दिस इज कॉल्ड स्पॉट डायग्नोसिस.
Now I will show some slides. Thrombus plus mucosal gangrene. फ्रेंड्स मैंने बताया था कि थ्रोम्बोस फाइल्स है, लेकिन ये पेशेंट को थ्रोम्बोस फाइल्स भी था और पूरा म्यूकोजा अंदर गैंग्रीन हो गया. सो दिस इज थ्रोम्बोस प्लस म्यूकस गैंग्रीन. व्हाई आई एम शोइंग दिस स्लाइड्स टू यू, बिकॉज स्पॉट डायग्नोसिस, स्पर्श, प्रश्न और दर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है. मेरे पास में बहुत पेशेंट्स आते हैं और बताते हैं, सर मेरे को वो डॉक्टर ने मेडिसिन दिया है. मैं पूछता हूँ, क्या आपको वो डॉक्टर ने देखा है, क्या आपको एग्जामिन किया है? तो बोलता है मुझे एग्जामिन नहीं किया है. यहीं पे आपके बारे में या कोई भी डॉक्टर के बारे में लोग गलत राय बना लेते हैं. इसलिए फॉलो द बेसिक्स, त्रिविध परीक्षा करिए, प्रश्न करिए, दर्शन करिए और जरूरत आने पर उसको स्पर्श करके देखिए क्या उसमें ब्लड क्लॉट है, क्या वो गैंग्रीन हो गया है, क्या उसमें पस है, क्या इन्फ्लेमेशन है. फ्रेंड्स दिस इज थ्रोम्बोस एक्सटर्नल पाइल्स, चारों बाजू में थ्रोम्बोस हो गया है. डोंट गेट misdiagnosed as fourth grade prolapsed hemorrhoid, because prolapsed hemorrhoids में क्या होता है, mucosal swelling होता है, इसमें anal wart swelling है. अगर आप इसको zoom करके देख सकते हैं तो आप देखिए उसमें blood clots आपको दिखेंगे. मैं zoom करके दिखा रहा हूं आपको, blood clots दिखेंगे. So this is thrombus external piles all around the anus. Friends this is sannirudaguda, this is anal stenosis. इसमें एनल का रीजन जो है नैरो हो जाता है, आप फिंगर भी नहीं डाल पाओगे, उतना छोटा हो जाता है. दिस इज एनल स्टीनोसिस. दिस इज ड्यू टू ओवरजीलस हेमरेडेक्टोमी. हेमरेडेक्टोमी करने के वजह से, म्यूकोजल रिसेक्शन करने के वजह से ये जगह छोटा हो गया है. दिस इज कॉल्ड सन्निरुदगुदा. आई ट्राइड माई लेवल बेस्ट टू कवर ओनली कॉमन एनोरेक्टल डिजीजेस. कभी मौका मिला आयुर्शल्य के माध्यम से मैं आपको अदर लेस कॉमन अनकॉमन डिजीज के बारे में भी बताऊंगा. सो दिस इज अ प्रेजेंटेशन अबाउट कॉमन एनोरेक्टल डिजीजेस. स्पॉट डायग्नोसिस आपको फॉलो करना है, तीन चीजें, त्रिविध परीक्षा, स्पर्श, दर्शन और प्रश्न. उस बेसिस पे आपको पाइल्स, फिशर, फिस्टुला, एब्सेस, पाइलोडल साइनस, कॉन्डिलोमा एक्यूमिनेटा, एनोरेक्टल कैंसर, पॉलिप्स, ये आप डायग्नोसिस कर सकते हैं. फ्रेंड्स ही इज माय ग्रेट ग्रैंडफादर, लेट वैद्य भूषण डॉक्टर एस गोपाल राव. ही इज माय ग्रैंडफादर हु हैज टीच्ड, हु हैज पास्ड ऑन हिज एक्सपीरियंस, हिज नॉलेज टू द अदर जनरेशंस. ही इज माय फादर. आई फॉलो माय फादर विथ माय होल हार्टेडली. He is my mentor, he is my ideal and inspiration. He has done 32 years of practice in Amravati. He has served many peoples with this spot diagnosis, with this clinical diagnosis, where that time there was no MRI, no CT scan, no USG. He followed very basics of Shushrut Samhita and that is passed on to now my generation, my brother and me. Are maintaining this hospital, which is in Amravati. It is 15-bedded hospital. We are providing free meals, proper care under one roof. This since from 1943, we are managing this anorectal diseases in pan India level. This is me. This my pic is 5-6 years back, and this is my missus who is practicing in Pune in daycare center. Thank you very much. This is my both daycare centers. You can note down my mobile number. If you have any queries regarding patients, give me directly call or you can contact to Dr. Ashish Funde. And Dr. Ashish Funde is my batchmate, roommate, is my bestie. And we have completed our UG in Nakodi College. The days were golden days. And that time only, I used to tell them that Ashish, I'm going to practice this anorectal things and all those things, and we had a lot of conversation about this. And today I'm very happy that in GD Pol Foundation he's a assistant professor there, and he's giving opportunity to all members, all fraternity of Ayurveda. And thank you very much for inviting me to this Ayur Shalya platform, and I tried my level best to give a minimum and sure shot knowledge about spot diagnosis. Thank you very much.
for having me on this e-Ayurshala. And I owe to this Ayurveda and Shushruta Acharya. And it's my humble request to everybody listening to me. Please, please, please do Trivid Pariksha and do spot diagnosis. And if you don't, aapko confusion agar ho, to follow the theory, follow the basics, or kuch bhi raha, to you can give me a call at any time. So, Mr. Dr. Amit, Dr. Ashish, now I'm open for the discussion for QA. Thank you. Thank you, Dr. Rao, for your wonderful informative lecture on spot diagnosis of some anorectal diseases. So we are forward to question and answer session. There are some questions in chat box. I can read for you, sir. Yes, just I want to open this app for so that I can be live to my followers. Yes. Now you can see me? You can see me, Dr. Ashish? No, sir. Not need to start camera, sir. I can I can read a question for you, sir. Okay. Yes. Okay. Sonali Tambe asking, in anal spasm, what should we advise as per Ayurveda instead of anal dilation? On OPD basis? Yes. So it's very basic. Anal spasm is due to the internal sphincters. ठीक है, anal spasm जो होता है वो internal sphincters tight होने के वजह से होता है. OPD basis पे आप instantly उनको मात्रा बस्ती दें जात्यादि तेल का, 5 ml जात्यादि तेल आप सिरिंज में लोड कर लीजिए, उसको एक नोजल लगाएं, सलाइन का एक प्रॉपर एक पाइप लगाएं और उसको डायरेक्टली अंदर आप पुश करें. लेकिन पुश करने से पहले विद द हेल्प ऑफ जात्यादि तेल ओनली और जात्यादि ग्रुथ से आप उसको स्लाइटली मसाज करें. मसाज करने के टाइम पे आपको पेशेंट को पेन तो जरूर होगा, लेकिन आपको पेशेंट को भरोसा दिलाना है कि वंस यू पुश दिस मात्रा बस्ती 5 ml of jatadi tel, the patient will be happy. So for the anal spasm in the OPD, you can do this procedure. Hardly it will take 4 to 5 minutes. And after that, you can prescribe your medicines. Okay, sir. Thank you. Next one from Dr. Mayuri. Dr. Mayuri. How to differentiate between condyloma accumulata and sentinel type? And every condyloma accumulata case of bleeding? Yes. What's her name? Dr. Sonar. Dr. Mayuri. Mayuri. Dr. Mayuri, very good question. How you can differentiate between condyloma accumulata and sentinel tacts? First of all, sentinel tact and chronic anal fissure are very common. The first point. Condyloma accumulata are less common. This is the first point. Second point. Chronic anal fissure, sentinel tact, always mask the fissure in the anal verge. You have to lift the anal fissure. I will show her slide so that she can know ki usko kaise aapko diagnosis karna hai. Aapko patient ko 1 minute. Aapko patient ko examine karte waqt hi. Dr. Ashish, you can see that slide? No, sir. Now you can see the slide? No, sir. You're not sharing your screen. One minute. Yes. So Dr. Mayuri, very nice question. How you have to differentiate is, now you can see my slides? Yes, sir. Dr. Ashish, you can see my slides? See, now yes, this sir. Is chronic anal fissure. This is a sentinel tact in first box. Okay. You have to spread the anal region. And what I have told you, that every sentinel tact masks the fissure. Condyloma accumulata patient mein fissure nahi paya jayega. Fissure nahi rahega unko.
उनको कॉन्डिलो में एक्यूमिनेटा में ग्रोथ रहेगा, कॉलीफ्लावर लाइक ग्रोथ विच इज मल्टीपल इन ग्रोथ. द फर्स्ट पॉइंट इज सेंटिनल टैग इन फिशरी नैनो इज कॉमन, कॉन्डिलोमा एक्यूमिनेटा इज लेस कॉमन. सेकेंड पॉइंट इज दैट कॉन्डिलोमा एक्यूमिनेटा लुक लाइक कॉलीफ्लावर लाइक ग्रोथ. यू कैन सी हियर इट्स अ कॉलीफ्लावर, यू कैन सी डॉक्टर आशीष. यस यस सर, यस हेलो. हाँ, सो दिस इज अ कॉलीफ्लावर लाइक ग्रोथ, दिस इज नॉट सेंटिनल टैग, दिस इज नॉट सेंटिनल टैग, दिस इज अ कॉलीफ्लावर लाइक ग्रोथ. एंड सेंटिनल टैग प्रेजेंट, इफ प्रेजेंट्स देयर यू हैव टू प्लग दैट sentinel tag, or you have to spread it and you have to see if there is a fissure, because if patient ko fissure rahega to hi sentinel tag rahega. Mind my words, patient ko agar fissure rahega to hi sentinel tag rahega. You see this slide now, you can see Dr. Ashish. Yes. हाँ, so ये sentinel tag है तो ही उसको fissure है. इधर तो आपको कॉलीफ्लावर लाइक ग्रोथ दिख ही नहीं रहा है. ये हो गया आपका दर्शन. और प्रश्न में आप क्या पूछोगे, कॉन्डिलोमा एक्यूमिनेटा इज ऑल अबाउट ह्यूमन पेपिलोमा वायरस विच इज स्प्रेड बाय सेक्सुअल एक्टिविटीज. यू हैव टू आस्क द पेशेंट. एंड क्रॉनिक एनल फिशर इज ऑल अबाउट क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन. ये हो गया आपका प्रश्न, ये हो गया आपका दर्शन, और ये हो गया आपका स्पर्श. So these are the things. अगर आप कॉन्डिलोमा एक्यूमिनेटा को स्पर्श करोगे तो देर में भी चांसेस ऑफ ब्लीडिंग, बट इन क्रॉनिक एनल फिशर आप सेंटिनल टैग को अगर टच करोगे तो देर वोंट बी एनी ब्लीडिंग. सो दिस वॉज माई आंसर टू डॉक्टर मयूरी. नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज. वॉट आर द मोस्ट कॉमन कॉजेज ऑफ सेंटिनल टैग? यस, वेरी गुड क्वेश्चन. सी, सेंटिनल टैग इज नथिंग बट एबनॉर्मल हीलिंग ऑफ द अल्सर. इफ पेशेंट लैंड अप इन टू एक्यूट फिशर, एक्यूट फिशर है क्या कि तुरंत कुछ डाइट खा लिया, उन्होंने कुछ जर्नी कर लिया, पानी कम पीने में आ गया, या ओबेस है पेशेंट और हार्ट स्टूल्स हो गए, तो एक्यूट फिशर हो गया. अब एक्यूट फिशर वाला पेशेंट स्पेशलिस्ट के पास आता नहीं है, वो जाता है मेडिकल्स में, वो जाता है जीपी डॉक्टर्स के पास, वो जाता है अपने दोस्तों के पास. तो उसको काफी लोग मेडिसिन बताते हैं, आप ये खा लीजिए, आप पाइलेक्स खा लीजिए, आप पायरॉड्स खा लीजिए. तो क्या होता है, वो एक्यूट फिशर जो होता है वो एबनॉर्मल हील हो जाता है. सो एक्सटर्नल पाइल इज नथिंग बट अ सेंटिनल टैग, अ एबनॉर्मल बेनाइन ग्रोथ ऑफ एक्यूट फिशर. इफ पेशेंट इज हैविंग एक्यूट फिशर सिंस फ्रॉम मेनी डेज, देन देर विल बी अ ग्रोथ of sentinel tags. So sentinel tag is nothing but a abnormal growth of anal verge where there was an acute fissure. Acute fissure abnormal तरीके से heal हो गया, इसके लिए बाहर वो skin आ गई उनकी. So it is called sentinel tag. It is not called piles. वो एक tag है, एक skin tag है, जैसे face पे कैसे mose आ जाता है, बस वो वैसे ही है. It's an abnormal benign growth. This is my answer. Okay sir, thank you. Next one is from Dr. Amrita Jaiswal. In condyloma accumulata, the growth will also found in the genital area also? Yes. You have to ask the patient. You have to ask the patient. See, what I told, condyloma accumulata is all about HPV. It's all about due to sexually transmitting diseases. There may be gonorrhea. There may be genital warts. You have to examine the patient. But if patient is young, in my 13 years of practice, I have seen many patients who are working in industry, who are working in film industry, who are working in cultural industry, like choreographers are there, the cameramans are there. So they have some kind of, you know, culture there. That swiping the partners, you know, due to that they are getting these problems, that sexually transmitting disease. Yes, exactly right. You have to examine the genital areas also because of the history of sexual activity and due to this HPV virus. Yes, next question please. Next question from Amrita also.
I have a young patient, 22-year-old, having so many wart-like growth over genitalia, painless. Should I investigate for HPV or eat a simple wart? Yes, very good question. See, ask the patient that there was, again, follow the basics. Questions, ask the patient, is 22 years old male patient is there or female? Female. Ask the patient with proper, you know, in a proper environment, if there was any activity or not. If not, it's okay. Ask the patient any unhygienic, the undergarments has been used in past. First thing. Second thing, ask the patient about any activities. If that patient is saying no, it's okay. If saying yes, go for proper STD test. If the patient is saying no, then ask if this growths are increasing, ye badh rahe hain, ye multiply ho rahe hain, ye puchna hai aapko. Agar wo multiply hote rahenge, to 100% she is infected. 100% she is infected with a papilloma virus. So you have to investigate before giving any treatment, because if you give treatment and if patient is having this HPV virus, then there will be a failure in your treatment. So wo patient aapke bare mein ek raay bana lega. So follow the basics, ask the question, examine the patient, touch it, and if patient bolenge ki nahi mujhe abhi test nahi karane hai sir, to unko follow ups ke liye bulana hai. Every 15 days you have to tell to patient to come to my clinic and I will examine, see the growth, see the number of growth, ya aap unko poochiye, see the irritations, itching hai kya, mucus discharge hai kya, anal region mein bhi ho raha hai kya aapko, aise poochiye, or better to go for proper tests. Next question, please. Why there is anal itch? Anal itch, very good question. See, anal itch is a condition due to using of multiple products. Kabhi kabhi anal itch hota hai ki hum soap use kar lete hain, perfumes use karte hain, undergarments bahut dinon se ke baad mein agar usko use karte hain, sabse pehle ye reason ho sakta hai. Second reason ho sakta hai the anal pruritus, jo maine isme cover nahi kiya. Anal pruritus is a disease of skin, disease of anal region, uske wajah se anal itch ho sakta hai. सेकेंड थिंग, कभी कभी फिस्टुला का थोड़ा थोड़ा डिस्चार्ज होता है पेरिएनल एब्सेस होके, तो वहां पे पस जो है वो स्प्रेड हो जाता है और नॉक्चुरल इचिंग होता है वो पेशेंट को वहां पर, इसके वजह से भी होता है. तो देर आर मल्टीपल रीजंस ऑफ एनल इच. कभी कभी पेशेंट का हीमोग्लोबिन कम होता है, हीमोग्लोबिन के वजह से भी एनल प्रोराइटस देखा गया है कि एनल प्रोराइटस होता है उनको. So these are the things, there are anal itch. So उसके लिए आपको पेशेंट को बोलना है कि don't, उसको आप नेल्स से इच मत करिए, उसको प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करिए और प्रॉपर आप उसको मेडिकेशंस दे दीजिए, तो प्रॉब्लम उसका सॉल्व हो जाएगा. लेकिन आपको हमेशा देखना है कि एनल इच किसके वजह से है, एनल प्रोराइटिस के वजह से है या फिर फिस्टुला के वजह से है या फिर कोई दूसरी पैथोलॉजी है. फॉर दैट यू हैव टू डू अ डिजिटल एग्जामिनेशन. कभी कभी फंगल ग्रोथ होता है उसके वजह से भी होता है, कभी कभी बैक्टीरियल ग्रोथ होता है उसके वजह से भी होता है. सो यू हैव टू एग्जामिन द पेशेंट एंड देन यू हैव टू डायग्नोस कि व्हाई देयर इज एन एनल इच. और स्ट्रिक्टली पेशेंट को बोलना है कि डोंट यूज एनी यू नो फ्रैग्रेंस प्रोडक्ट्स लाइक सोप्स, शैम्पूज, ये सब ज्यादा यूज नहीं करना है. और ज्यादा कभी कभी पेशेंट को हैबिट क्या होती है, बहुत क्लीनलीनेस रखने की आदत होती है, बहुत ही हाइजीन मेंटेन करने की आदत होती है कोई कोई पेशेंट्स को. तो उनको भी बताना है कि आपको रेगुलरली इतना हाइजीन नहीं, नॉर्मल वार्म वाटर से क्लीन करिए. डोंट यूज सोप्स, डोंट यूज एक्सक्लूसिवली प्रोडक्ट्स एट दैट एरिया बिकॉज दैट इज वेरी सेंसिटिव एरिया. नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज. हाउ वी कैन डिफरेंशिएट बिटवीन फर्स्ट डिग्री एक्सटर्नल पाइल एंड सेंट्रल टैग? Very basic question. External tag is externally oriented presentation of the disease, and the first degree hemorrhoids are always present in the mucosa lining. First degree jo piles hota hai, hemorrhoids hota hai, main wapas se bol raha hu. Skin tag is not piles. Skin tag is not a hemorrhoid. Skin tag is not plexus
ऑफ दिस कैपिलरीज वेन्स की प्लेक्सेस नहीं है, प्लेक्सेस म्यूकोजा लाइनिंग में है। तो म्यूकोजा स्वेलिंग यानी एनल रीजन के अंदर आप प्रोक्टोस्कोप में देखते हो तो वो फर्स्ट ग्रेड हेमोरॉइड है, अगर आप एक्सटर्नली देखते हो वो स्किन टैग है। तो बहुत बेसिक है, स्किन टैग हमेशा बाहर रहता है, ग्रेड वन हेमोरॉइड हमेशा अंदर ही पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। वन मिनट सर। यस इज मल्टीपल सेंटिनल टैग्स लीड्स टू एनल स्टेनोसिस। रिपीट द क्वेश्चन। Is multiple sentinel tag lead to anal stenosis? Yes. You can see in this pic, multiple anal tags are there, multiple sentinel piles are there. Due to this pile mass, patient passes stools like streaks. So there is a spasm into the internal sphincter. Patient land up into anal stenosis, which is a temporary one. That is not a permanent one. So it, that can be diagnosed as anal stenosis temporary, grade 1 or grade 2. If the mucosa lining will be resected, then it can called as permanent anal stenosis. Yes, there is sannirudha guda due to this exclusively external tags. Due to this external tag, there is chronic constipation. Due to that chronic constipation, that internal sphincter gets spasm and patient land up into anal stenosis. Yes, I agree with that. Go ahead. Sir, next question. Can we diagnose proctitis clinically or the colonoscopy is only? Can we diagnose proctitis clinically or colonoscopy is mandatory? This is your question, right? Yes. Proctitis is an inflammation of mucosal lining till rectum. Proctitis is a condition in which you can diagnose clinically unless and until you have not done per rectal examination at least for 100 to 500 patients. Mind my words, I have told in my e-lecture, agar aap 100 x-rays dekhoge tab jaake aapko ek abnormal x-ray samjhega. जब आप 1000 ईसीजी देखोगे तब जाके आपको 2-3 एबनॉर्मल ईसीजी समझेंगे। वैसे ही डिजिटल एग्जामिनेशन, पर रेक्टल एग्जामिनेशन, अगर एनल रीजन में आप इंडेक्स फिंगर डालोगे, डालने के बाद में आपको पता चलेगा एब्सेस ऐसा फील होता है, पाइल्स ऐसा फील होता है, प्रोक्टाइटिस ऐसा फील होता है, तब जाके आपने उसको कोलोनोस्कोपी एडवाइस करना है। बिकॉज कोलोनोस्कोपी कॉस्ट है अराउंड 8 to 10,000 इन मेट्रोपॉलिटन सिटी। पेशेंट कभी कभी कोलोनोस्कोपी करने को एग्री नहीं होता है, तो एग्री करने से पहले आप क्लिनिकली उसको बता दें कि नहीं आपको पॉलिप्स है रेक्टम में, आपको रेक्टम में ग्रोथ है, आपको इन्फ्लेमेशन है, आपको अंदर अल्सर्स है। ये अगर आपका क्लिनिकली डायग्नोसिस होता है, यस डेफिनेटली आई एग्री विद दैट कि पेशेंट शुड गो for colonoscopy investigation. But clinically it can be diagnosed when you are expert in that, when you are doing daily per rectal examination at least 4 to 5 patients, then only you can get to know the differential diagnosis like proctitis, like Kahn's disease, like ulcerative colitis, like fistula in ano, like complex fistulas, any pathology you can clinically diagnose by this digital examination. Once you have done the digital examination, you have confirmed clinically, then you can advise the investigation procedure. Because colonoscopy is a big procedure, patient needs to admit in a hospital, patient needs to go for a bowel evacuation before night only, patient needs to go for a short GA, then only a surgeon can perform a colonoscopy. So you have, if you are advising a colonoscopy, make sure that you are having proper diagnosis in your mind. Let it be, there may be a differential diagnosis you can share with your surgeon, but once the patient should went into the colonoscopy, there should be a proper conclusion. The next question please. Okay sir, there was the last question. This was the last question.
Thank you, sir. Thank you very much for your very wonderful photographic presentation on spot diagnosis of anorectal diseases. Thank you, Dr. Ashish, and I hope so that I will be part of this e-Ayurvedic Shala, and with this medium, I can propagate my knowledge to the coming generations. And this was the spot diagnosis. I will be coming up with other e-lectures also, like clinical management in your OPD basis. And one more thing, Ashish, I want to add, Dr. Ashish. Yes, sir. So friends, folks, I do this procedures in my daycare centers. My skill is to diagnose this diseases clinically more, and then I do the procedures under local anesthesia so that patient can discharge within an hour. And I would like to invite all the doctors, if they are interested, they can join me in Pune, in Amravati, in Wardha. They can come up and do internship at my place, because my vision and my motto is to propagate Ayurveda to the masses with an affordable cost. Thank you very much, Ashish, for on this panel, and thank you very much for your keen questions. And I will be waiting for another session with you guys. Thank you. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. Take care and have a great day, and be safe in this COVID times. Yes. Okay, thank you, sir. Take care also. Thank you. Okay, though the session is over, the participants can leave now.